हाँ राइट घुमाओ। गाइस, सौरभ जोशी ने कुणाली से पोर्शे कर चलवा दी। देखकर आपकी आंखें फाती की फाती रह जाएंगे। उससे पहले बताओ, आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो या इंस्टाग्राम से? अगर आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब, लेकिन अगर इंस्टाग्राम से करते हो तो शेयर करें। और आज कुणाली के लिए भेजा है किसी ने एक स्टीयरिंग, जो कि बच्चे यूज कर सकते हैं गाड़ी में लगा के। आज कुणाली चलाया गाड़ी अपने स्टीयरिंग। चलो स्टार्ट कर दो। हाँ राइट घुमाओ, लेफ्ट घुमाओ, लेफ्ट घुमाओ। आराम से हल्का सा मूव करते हैं, ऐसे हल्का सा। जब नहीं मूव करते तो हल्का सा मूव करता है, ऐसे हल्का सा, हल्का ऐसे।